वेलकम बैक टू शालक साफ इंडिया। खड़े से होंगे। अभी मामा बाजार जा रही हैं और अभी रिटर्न लेने जाना है। फिर ड्रैक्स लेके आनी है और मेरा पेपर होने लगा है। और पेपर्स तो हो गए हैं। अभी इशाल का एनुअल फंक्शन होने वाला है। इशाल के पेपर्स हो चुके हैं फाइनल। तो रिज़ल्ट के लिए इशाल ने टैबलो परफॉर्म करना है। तो उसके लिए टीचर ने जो है वो मैम ने क्या मांगा है आपसे, फेरी फ्रॉक मांगी है। तो वो ये भी हम लोग लेके आएंगे। और साथ में सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई है तो हीटर भी लेके आना है। तो अभी बाज़ार चलते हैं तो फिर दिखाते हैं आपको। हाँ से कहा था टाइम तो लगा दे 15-20 मिनट कमरे में लगाओ तो जरा दूसरे जगह खुले इसमें तो हाँ अभी देर खाली ये होता है नज़ारा है। ये चीज़ खाली होती है बाकी वो प्लास्टिक इसमें अगर लेने ये सब बहुत होता है। आधा घंटा 20 मिनट आप लगाओगे जरा। अब इसका बताएं क्या करेंगे फाइनल। नहीं मुनासिब करें। ये भी मैंने अचार लिया है, ज़ाफ़रानी अचार जी। अभी मैं बाज़ार से वापस आ गई थी। ये हम लोग हीटर लेके आए हैं और ये मैं शाल का फ्रॉक लेके आई हूँ। शाल फ्रॉक को सीधा करके दिखाओ। ये हमारा फ्रॉक ये शाल की फ्रॉक आई है। ये मैं हाईनेक भी लेके आई हूँ। इसके स्कूल में मांगी थी, एनुअल फंक्शन है तो उस वजह से ये मैंने इसकी फ्रॉक ली है। इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट में बताएं। अल्लाह हाफिज़।